हेलो दोस्तों, क्या आप भी फ्रिज लेने के बारे में सोच रहे हैं तो सैमसंग के डबल डोर में जा सकते हैं। आपका 330 लीटर में डबल स्टार रेटिंग के साथ आपका 20 साल वारंटी का फ्रिज रहेगा। इसमें आपका डिजिटल कंप्रेसर रहेगा, बिजली की सेविंग करेगा। आपका ये डबल डोर शाइनिंग स्टील के साथ आता है। स्पेस में स्पेस भी ज़्यादा मिल जाएगा। स्पेस की बात किया जाए तो इसमें सेल्फ अच्छे हैवी मिल जाती है और सेल्फ की क्वालिटी भी अच्छी मिल जाती है। इसमें आपको एक फ्रीजर मिल जाता है, एक फ्रिज मिल जाता है जिसमें आपको कूलिंग के लिए, स्पेस के लिए अलग अलग भाग मिल जाते हैं। ऊपर आपको फ्रीजर रहता है, नीचे आपको फ्रिज मिल जाता है। टीम कूलिंग साथ आता है, जिसमें हर सेल्फ में कूलिंग भरी रहती है। आपका इसमें फ्रेश रूम भी मिल जाता है, जिससे आप सब्जियां खराब नहीं होगी। प्लस इसमें जो फ्रीजर रहेगा बड़े साइज का रहेगा, जिसमें आपको आइसक्रीम जमा सकते हैं। प्लस अगर स्पेस की बात की जाए, पहले